हेलो गाइज, वेलकम टू एस्टेवल टिटोरियल फाव बिगिनर इन हिंदी सरीज, दोस्तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे गूगल मैप को अपने वेबसाइट के अंदर हम इंसर्ट कर सकते हैं, यानि कि किसी भी लोकेशन को आप अपने वेबसाइट पे या इंबेट कर सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले यह इस टेमेल का कुछ बेसिक टैग है, इसी के अंदर हम अपने जिससे कि अगर आ लिजए आपने वेबसाइट बनाए होगे, तो इसके अंदर बहुत सारे अलिमेंट होंगे, टैग होंगे, तो आपको एक सिंपल सा इसी सा तरीका बताता हूँ, जिससे आप अपने वेबसाइट के अंदर गूगल मैप को इंबेड कर सकते हैं, या इंसर्ट कर सकते हैं, तो सिंपल आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर अपने गूगल क्रोम या पी किसी भी ब्राउजर के अंदर जाएंगे, आप वहाँ जिस भी लोकेशन का जो मैप है, आप अपने वेबसाइट पर इंबेड करना जाते हैं, आप उस लोकेशन को यहाँ पर सर्च करें, जैसे कि माल लिजा अगर मुझे दिल्ले का लोकेशन को यहाँ पर लगाना है, तो मैं यहाँ पर टाइप करूंगा देली, ठीक है, और ज इतनी ही चीजे आपके वेबसाइट पर देखने को मिलेगी, अब जो इतनी सी चीजे आप इसको जूम करते हुए, जितनी चीजे दिख जाए, वो सारी कुछ भी दिखेंगी, लेकिन इसके बाहर यह जो एरिया है, इसके इधर के साइड का नहीं दिखेगा आपको, ठीक है अगर आप यह किसी के साथ सेयर करना चाते हैं, तो आप इस लिंक को यहां पर सेयर कर सकते हैं, यह किसी भी सोसल साइट पर, पेसबुक पर, ट्वीटर पर या फिर गूगल प्लस पर किसी भी सेयर कर सकते हैं, लेकिन आपको अपने वेबसाइट पर लगाना है, तो इसके पर आपको एक HTML का code मिलेगा, जो कि आई फ्रेम के अंदर होता है, तो इसको आपको करना क्या है, या तो यहां से सलेक्ट करके आप कॉपी कर लिजाए, या फिर आप यहां पर कॉपी क्लिक करेंगे, तो जैसे आप क्लिक करेंगे, तो आपकी जो यह गूगल मैप की जो यहां पर आप मैप को चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं, मैप आपके footer के नीचे आए, तो आपको footer tag के जस्ट नीचे आपको उसको type करना होगा, अगर आप चाहते हो लेफ साइड में आए, तो आप अपने styling के अंदर देख लिजे, आप अपने content के अंदर देखिए, कि आपकी Chrome पर यहां पर launch किया, तो जैसे हमने run किया, तो यह हमारी, इसको मैंने zoom किया हुआ, इसको थोड़ा सा, हम यहां पर reset करके यह दखिए, जितनी हमारी width और height तो उतनी height और width की यहां पर आगए, आप width और height को भी यहां पर set कर सकते हैं, जैसे कि यहां पर width जो है, 600 और यहां दन्यवाद